अजमेर सियालदह चलती ट्रेन में दो बदमाशों ने उप मुख्य टिकट निरीक्षक को फेंकने की कोशिश करने का मामला सामने आया है। पीड़ित टीटी ने जीआरपी थाने में बदमाशों के खिलाफ रिपोर्ट देकर कार्रवाई की मांग की है। उप मुख्य टिकट निरीक्षक के पद पर राजेंद्र सिंह शनिवार को अजमेर सियालदह ट्रेन में यात्रियों की टिकट चेक कर रहे थे। इसी बीच मलाड स्टेशन के पास दो युवकों से जब राजेंद्र ने टिकट मांगा तो दोनों युवकों ने उसे प्लेटफॉर्म का टिकट थमा दिया। जब यात्री टिकट की मांग करने पर दोनों बदमाशों ने टीटी राजेंद्र को चलती ट्रेन से फेंकने की कोशिश की, मगर ट्रेन में मौजूद अन्य यात्रियों ने टीटी राजेंद्र कुमार को बामुश्किल बचाया। इस दौरान मानवेंद्र नाम के बदमाश को यात्रियों और टीटी के साथियों ने बामुश्किल पकड़ा और जीआरपी थाना पुलिस के हवाले कर दिया। टीटी राजेंद्र की माने तो दूसरा आरोपी यात्रियों के 1100 रुपए लेकर मौके से फरार हो गया। बहरहाल जीआरपी थाना पुलिस ने इस मामले में मुकदमा दर्ज कर जाँच में जुट गई है। मैंने जीआरपी में मामला दर्ज कराया। मेरे साथ ही हुई ये घटना। मैं अजमेर में उप मुख्य टिकट निरीक्षक के पद पर कार्यरत हूँ। आज अजमेर सियालदह को जब मैं रूटीन की तरह चेक कर रहे थे तो मेरे अन्य साथी जो कुछ आगे थे और दो महिला साथी मेरी जो मेरे जस्ट पीछे वाले कोच में थी, मैं अकेला एक जनरल कोच में था। जनरल कोच में चेक करते हुए मैं फर्स्ट कैबिन में एक रसीद बनाता है, उसी दरमियान दो यात्री आए। तो मैंने उनसे कहा भाई टिकट, उन्होंने कहा हम बाथरूम जाके आ रहे हैं। मैंने कहा भैया बाथरूम भी चले जाना, कोई बात नहीं, टिकट दिखा जाए फिर चले जाना। उन्होंने मुझे प्लेटफॉर्म टिकट दिया और प्लेटफॉर्म, मैंने कहा भैया ये प्लेटफॉर्म टिकट है, इस पे यात्रा टिकट नहीं है। मैं कहाँ जाएंगे आप? बोले हम किशनगढ़ जाएंगे। मैंने कोई बात नहीं, किशनगढ़ जाएंगे, 600 रुपये दीजिए आप दोनों के, आपका बिना टिकट बनता है। बोले पैसे वैसे नहीं है हमारे पास। मैंने कहा भैया पैसे तो नहीं दोगे तो आप, हमारे पास लीगल प्रोसीजर आ गया, आरपीएफ को मदद लेंगे और आपसे पैसा जो भी रेलवे नियमानुसार वसूल किया जाएगा, पैसे तो आपको देना पड़ेगा। इस दौरान दोनों यात्रियों ने, जो कि गेट के बिल्कुल नज़दीक ही था, फर्स्ट कैबिन में था, मुझे पकड़कर चलती गाड़ी में से धक्का दे दिया, फेंकने की कोशिश की। मैंने चलती गई और मैं बिल्कुल लटक गया बिल्कुल गेट पे। और एक भले मानुस जो यात्री गेट के पास में खड़ा था, उसने मेरा बैग पकड़ लिया। उसी बैग से मैं बच पाया और मैं पूरा गेट पे झूलता रहा। इसी दरमियान किसी यात्री ने या गाड़ी रुकी, उसके बाद भी वो नहीं माने और मुझे पकड़ के खींच के और लाइनों के बीच में पकड़ के मारा पीटी करने लगे। हमारे दूसरे साथी यात्री सब भाग के आए, अन्य यात्री आए, उन्होंने मुझे बचाया। और एक पकड़ा गया जिसने हम सब ने मिलकर उसको पकड़ लिया। एक वो मेरा ईएफटी और पैसे लेके भाग गया। 1110 रुपये मेरे थे ईएफटी में, वो लेके भाग गया और ईएफटी भागते भागते फेंक गया। कहाँ से आ रहे थे वो लोग? वो अजमेर से जा रहे थे और उन्होंने मुझे किशनगढ़ ही बताया था कि किशनगढ़ जाना बताया। लूट का मामला दर्ज कराया है? लूट का मामला, सरकारी कार्य में बाधा, जान से मारने की नीयत से धक्का देना। सर आज एक टीटी ने मामला दर्ज कराया है, क्या है? अभी रिपोर्ट आई है हमारे पास। राजेंद्र बोपरिया है डिप्टी सीटीआई, वो उनके रिपोर्ट दे रहे हैं कि भाई हमारे पास चेकिंग के दौरान दो लड़कों ने धक्का देके ईएफटी बुक में से जो पैसे थे किसी पहले के टिकट बनाए हुए थे वो लेके भाग गया, मारपीट की, राजगार में बाधा पहुँचाई है। इस संबंध में रिपोर्ट आई है, कानूनी कार्रवाई जो बनती है वो भी लेके आए हैं, तो देखते हैं, पूछताछ करेंगे। उसका आरोप पड़ेगा तो उसको शैलेंद्र सिंह है, लड़के ने अपना नाम बताया, मानवेंद्र बताया, शैलेंद्र का लड़के जो दूसरा है साथी शैलेंद्र के नाम से भागना बताया। बर्दपुर के रहने वाले। स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के लिए YouTube पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें। साथ ही शहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। यह न्यूज आपको कैसी लगी, इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमूल्य सुझाव दीजिए और इस वीडियो को लाइक व शेयर करें।